हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू CMS झारखंडी। यूज ऑफ टैक्सीलिक्स सिरप। टैक्सीलिक्स डॉक्टर के लिखे गए पर्चे पर मिलने वाली दवा है। यह दवाई सिरप लिक्टस में मिलती है। यह दवाई खास तौर पर उल्टी, खांसी, मतली के उपचार के लिए इस्तेमाल की जाती है। इसके अलावा टैक्सीलिक्स का उपयोग कुछ दूसरी समस्याओं के लिए भी किया जाता है। टैक्सीलिक्स का इस्तेमाल बच्चों का सूखा खांसी के इलाज में ये सिरप इस्तेमाल लिया जाता है। खांसी के अलावा बहती नाक, आँख से पानी आना, एलर्जी, छींक आना, ये सब रहने पर इस दवा का इस्तेमाल करना चाहिए। ये दवा हिस्टामाइन का इफेक्ट को रोककर सर्दी, खांसी और एलर्जी को कम करता है। ये दवा मौसम सिकनेस, नोज़िया, उल्टी जैसा लगना, जी मचलना, ये सब कारण इस दवा का इस्तेमाल लिया जाता है। इस दवा से बच्चों को नींद भी आती है। यह दवा खाने से पहले और सोने के समय लेना चाहिए। इस दवा के बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट होते हैं। आइए हम सभी साइड इफ़ेक्ट को एक नज़र देखते हैं। साइड इफ़ेक्ट्स ऑफ टैक्सीलिक्स सिरप। अपसेट स्टोमच, बच्चों के पेट में दर्द हो सकती है। स्टोमच क्रैम्प्स, बच्चों के पेट में जलन या क्रैम्प्स हो सकती हैं। बच्चों के पेट में गैस हो सकती है। बच्चों को डायरिया हो सकती है। बच्ची के पेट में बर्निंग, जलन जैसी महसूस हो सकती है। रेक्टल इरिटेशन हो सकती हैं। बच्चों के यह सिरप बहुत ही सावधानी से देना चाहिए। डेक्सामेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड 5 mg, क्लोरोफेनेमिनेटेड 2 mg सिरप में रहती है। डोज ऑफ टैक्सीलिक्स सिरप। 2 से 5 साल उम्र के बच्चों को 1 टीस्पून TDS दिया जाता है। 6 से 12 साल उम्र के बच्चों को 1.5 टीस्पून TDS दिया जाता है।